बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, क्या हाल चाल हैं। उम्मीद है कि मेरे तमाम दोस्त खैरियत से होंगे। दोस्तों, आप देख रहे हैं अपना अज़ीज़ कैटल फार्म यूट्यूब चैनल और मैं हूं शहजाद चौधरी। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये मेरा पुराना चैनल है अज़ीज़ कैटल फार्म वाला, जिस पे आप वीडियो देखते हैं डेली बेस पे, जो रिमूव हो गया था। तो अल्हम्दुलिल्लाह मेहनत की है और चैनल को जो है वो रिकवर किया है और अल्लाह ताला का शुक्र है जी कि मेरा चैनल जो है वो भी रिकवर हो गया है। तो मेहनत काफ़ी की है। शाहिद साहब का चैनल था वो भी रिमूव हो गया था, उसके ऊपर सब्सक्राइबर भी अच्छे खासे थे। तो मेरे चैनल के ऊपर सब्सक्राइबर कम थे, पहले उसको कोशिश की, उसको निकाला फिर जो है वो इसको किया सारा सेट और निकाला, दोबारा रिकवर किया। तो अल्लाह ताला का शुक्र है जी, चैनल जो है वो रिकवर हो गया है। ये हमारी जो टीम है जी, उसकी मेहनत है कि दोनों चैनल जो है वो हमारे रिकवर हो गए हैं। तो माशाल्लाह जी, अज़ीज़ कैटल फार्म से आप देख रहे हैं हमारे इस चैनल के ऊपर तकरीबन 2 से 3 हफ्ते के बाद वीडियो। तो माशाल्लाह नया चैनल बनाया था शहजाद व्लॉग के नाम से, वहाँ पे भी दोस्तों को अपडेट करते रहे हैं। तो लेकिन बहुत कम लोग थे जिन्होंने वहाँ पे सब्सक्राइब किया। चैनल नया था और अल्हम्दुलिल्लाह ये पुराना चैनल है, इसके ऊपर सारे माशाल्लाह दोस्त जो हैं वो बड़े टाइम से देख रहे हैं अज़ीज़ कैटल फार्म को, क्या मामला हैं, कैसे हैं। तो नए चैनल पे हमें भी मज़ा नहीं आ रहा था और दोस्त जो हैं वो भी जो देखते थे वीडियो उन तक नहीं पहुंच रही थी। बाकी उस चैनल के ऊपर जो है वो शहजाद व्लॉग वाला, उसके ऊपर हम मंडियों की वीडियोस भी लगाएंगे और बाकी प्रॉपर जो है वो हम अज़ीज़ कैटल फार्म की वीडियो जो है वो आपको इस चैनल के ऊपर डेली बेस पे जैसे रूटीन वाइज पहले था इंशाल्लाह ताला दिखाते रहेंगे। तो माशाल्लाह जी, चेक करें अज़ीज़ कैटल फार्म के जानवर, अज़ीज़ कैटल फार्म के ऊपर माशाल्लाह अप्लाई का काम जारी है, बुकिंग जो है वो जारी है। जानवर जो है वो माशाल्लाह आ रहे हैं डेली बेस के ऊपर। तो अल्हम्दुलिल्लाह 3 खुलियाँ ये हमारी फुल हो गई हैं। तो एक जानवर जो है हमारी ग्रीन फोल्डर वाली और गाय वाली, वो दूसरी तरफ वो भी माशाल्लाह फुल हो गई है। तो आज बुध है, सॉरी हफ्ता है और इंशाल्लाह ताला आज जो है वो हम रात को निकलेंगे शेखवान मंडी के लिए। ऑर्डर हैं हमारे पास जानवरों के, पेमेंटें भी दोस्तों की आ चुकी हैं हमारे पास। तो बाकी कुछ दोस्तों को भी बुलाया है वहाँ पे, वो भी उम्मीद है कि पहुँचेंगे टाइम पे। तो जानवर जो हैं वो माशाल्लाह बाय करेंगे वहाँ से। बाकी रेट जो है वो अब नॉर्मल हो चुके हैं। तो जो दोस्त भी कुर्बानी का जानवर परचेज़ करना चाहता है तो वो कर लें, अभी इससे सस्ता नहीं होगा। तो अल्लाह का शुक्र है जी, माशाल्लाह काफ़ी दोस्त जो हैं वो जानवर जो हैं वो ख़रीद लिए हैं और काफ़ी सारे दोस्त जो हैं वो देख रहे हैं जानवर, ढूंढ रहे हैं और कुछ जो हैं वो माशाल्लाह राब्ते में हैं, वो भी लेना चाहते हैं। तो अल्लाह खैर करेगा। तो बाकी अल्हम्दुलिल्लाह अज़ीज़ कैटल फार्म को माशाल्लाह, अज़ीज़ कैटल फार्म फैमिली के जो है माशाल्लाह नए नए मेंबर भी आ रहे हैं, साथ जुड़ रहे हैं अज़ीज़ कैटल फार्म पे। और अल्हम्दुलिल्लाह ये आप दोस्तों का एतमाद है, प्यार है, मोहब्बत है कि आज जो है वो हम इस जगह पे खड़े हैं। तो बाकी अल्हम्दुलिल्लाह जानवर भी चेक करें शाहिद साहब का, कराची से फुटवेयर वाले। तो अल्हम्दुलिल्लाह पूरे पाकिस्तान से जो जानवर माशाल्लाह आ रहे हैं। ये नए दोस्त हैं जी, हुसैन साहब फ्राम कोरिया से, ये आ गए। ये वसीम साहब हैं, ये चेक करेंगे माशाल्लाह। ये भी हमारे साथ नए दोस्त जो हैं वो जुड़े हैं। इसके अलावा और भी दोस्त हैं काफ़ी सारे, मैं आपको बताता हूँ। ये अदनान साहब का आ गया माशाल्लाह, और ये जी साहिद शेख साहब, और ये आ गया जी एहसन साहब का। ये एहसन साहब फ्राम लाहौर से, ये भी माशाल्लाह अज़ीज़ कैटल फार्म के फैमिली के नए मेंबर हैं। तो ये जी माशाल्लाह एहसन साहब फ्राम लाहौर से,
मेरे ख्याल में ख़ुद वो बहरीन में होते हैं। और ये मनीर साहब तुर्की से, इनको तो माशाल्लाह जानते हैं आप, प्रॉपर चल रहे हैं अजीज़ कैटल फार्म के साथ। तो ये अदनान साहब, अबू बकर सदीक साहब का। और ये आ गया जी मोहम्मद सईद साहब। मोहम्मद सईद साहब ये जी माशाल्लाह ये भी नए दोस्त हैं हमारे अजीज़ कैटल फैमिली के जो नए मेंबर हैं अल्हम्दुलिल्लाह। बड़ा माशाल्लाह जी खूबसूरत जानवर लिया उन्होंने। और ये अबू बकर सदीक साहब फ्रॉम कराची से। और ये जी आसिफ साहब, सॉरी शाहिद साहब टैग नंबर 9 कराची से। ये जी माशाल्लाह। और ये जी माशाल्लाह आ गया हमारे फॉर सेल के लिए, अगर कोई दोस्त लेना चाहे। ये बछड़ा फॉर सेल के लिए है, 3 मन मीट से माशाल्लाह ऊपर ही होगा। ये भी माशाल्लाह फॉर सेल है। और ये शाहिद साहब फुटवेयर वाले, ये उनका 2026 के लिए अल्हम्दुलिल्लाह। तो आज जो है वो हम कोशिश करेंगे, कल जो मंडी जाएंगे हम, तो 2026 के भी माशाल्लाह जानवरों के ऑर्डर हैं हमारे पास। तो वो भी इंशाअल्लाह कोशिश करेंगे, जैसी दोस्तों ने बताया है वैसा जानवर हम ढूंढ के लाएँ। मिलेगा तो इंशाअल्लाह 2026 के भी जानवर हमारे पास आ जाएंगे। तो ये जी हुज़ैफ़ा साहब का माशाल्लाह जी। और ये वक़ास साहब हैं, ये भी अल्हम्दुलिल्लाह अज़ीज़ कैटल फार्म को माशाल्लाह ज्वाइन किया इन्होंने, फैमिली को नए मेंबर बने हैं अल्हम्दुलिल्लाह। ये उनका इसको नहलाया अभी, तो माशाल्लाह आउट क्लास। और ये जी अंसारी साहब फ्रॉम कराची से, ये माशाल्लाह ये भी अज़ीज़ कैटल फार्म फैमिली के नए मेंबर बने हैं, हिस्सा बने हैं अज़ीज़ कैटल फार्म फैमिली का। ये अंसारी साहब फ्रॉम कराची से। ये भी माशाल्लाह 2 बछड़े हैं जी अंसारी साहब के, एक ये वाला आ गया साथ। ये दोनों माशाल्लाह अंसारी साहब के हैं। और ये आ गया जी अख्तर साहब फ्रॉम मर्दान से, ये भी अज़ीज़ कैटल फार्म फैमिली का नया माशाल्लाह मेंबर बने हैं जी, अख्तर साहब हिस्सा बने हैं। तो वेलकम करते हैं तमाम दोस्तों को जी, खुशामदीद कहते हैं। और अख्तर साहब जो हैं वो भी अल्हम्दुलिल्लाह बछड़ा देख रहे हैं, एक और नेक्स्ट अगले साल के लिए शायद, नहीं इसी साल के लिए। तो माशाल्लाह जी ये बछड़ा जो है ये फॉर सेल के लिए हमारे पास है, अगर कोई दोस्त लेना चाहे। माशाल्लाह बड़ा खूबसूरत है, कलर बड़ा प्यारा है, छोटी मुंह। और ये बछड़ा जो है ये सेल आउट हो चुका है, ये डिलीवर हो जाएगा। ये जी माशाल्लाह अज़ीज़ कैटल फार्म में रौनकें जो हैं वो दोबारा से बहाल हो गई हैं। ये जी माशाल्लाह अज़ीज़ कैटल फार्म की गाय आ गई। और ये जो है ये आ गई अशरफ साहब अमेरिका से। ये माशाल्लाह सीमन हो चुका है इस गाय को, ब्राह्मण सीमन करवाया, अल्लाह खैर करे। ये उनकी आ गई जी नुकरी, ये चेक करें माशाल्लाह, बच्चा भी साथ, पारस इसका नाम है जी। ये चेक करें, मज़े कर रहा है, घूम फिर रहा है, जब दिल करता है माँ के पास आ जाता है। ये लबवा। और ये आ गई जी अज़ीज़ कैटल फार्म की मछली गाय की माशाल्लाह जी। और ये है जी अबस साहब फ्रॉम कराची से, ये जी माशाल्लाह। और ये आ गया कलीम साहब यूएसए से, ये भी कलीम साहब का आ गया यूएसए से। ये सब्ज़ चारे वाले जानवर हैं कुर्बानी 2025 के लिए। और सब्ज़ चारे के ऊपर जो हमारा पैकेज आ रहा है वो 10,000 रुपये है। अगर बहुत बड़ा जानवर है, बछड़ा आपका या गाय है, तो उसका 13,500 रुपये लेते हैं हम सब्ज़ चारे के ऊपर। तो ये जी माशाल्लाह ये सारे जो हैं वो 10,000 वाले हैं। तो माशाल्लाह जी बड़ा बेहतरीन, चेक करें माशाल्लाह। और ये है जी हमारे जानवर दोस्तों के गाय है इसमें, और डेढ़ ड्रीम वाले बच्चे हैं, और 2 गाय डेढ़ ड्रीम वाली हैं नईम साहब से सांगड़ से, 2 उनकी नुमान साहब की, एक बच्चे हैं नुमान साहब की गाय के, नईम साहब की गाय के, हमारी अपनी गाय के। तो वो माशाल्लाह इधर घूमते फिरते हैं, मज़े करते हैं।
ये खाला साहब की आ गई, ये जी, ये साजिद साहब की कराची से। पैसे दे इधर भी पानी ना फुल कर दो। और ये ब्राह्मण आ गई अशरफ साहब की, ये जी माशाल्लाह। और ये चेक करें जी गज़ल अशरफ साहब की। और ये जी माशाल्लाह ये बेशरफ साहब की। तो बाकी छोटी सी वीडियो, इसको लाइक करें, शेयर करें दोस्तों के साथ, दुआ में याद रखिएगा। इंशाअल्लाह ज़िंदगी रही तो सुबह मिलेंगे फिर नई वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।